एक शेर जंगल में घूमता है, जो अपार शक्ति और क्रूरता का शिकारी है। एक शेर एक छोटी चिड़िया को पकड़ लेता है। कृपया मुझे छोड़ दो, मैं तुमसे विनती करता हूँ कि मुझे जीने दो। शेर पक्षी के गाने को ध्यान से सुनता है। उसके चेहरे पर एक विचारशील भाव फैल रहा है। वह धुन पर विचार करता है। उमस भरी हवा में लटके हुए स्वर। वह तय करता है कि पक्षी का गाना उसके भोजन से अधिक मूल्यवान हो सकता है। शेर पक्षी को छोड़ देता है और उसे विशाल जंगल में स्वतंत्र कर देता है। पक्षी खुशी से उड़ जाता है। उसका गाना जंगल में गूंजता है। शेर का हृदय पक्षी की स्वतंत्रता और गीत पर खुशी से फूल जाता है।